कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें। जैसी करनी साधु की तैसी भुगते सोए, जैसी करनी साधु की तैसी भुगते सोए। बिन सतगुरु की भक्ति के जन्म जन्म दुख होए कबीरा, जन्म जन्म दुख हो। संत कबीरदास जी अपने इस दोहे में कहते हैं कि जो प्राणी जैसी करनी करता है उसका वैसा ही फल भुगतना पड़ता है। सद्गुरु की सेवा भक्ति के बिना जन्म मरण का दुख भोगना पड़ता है। जब तक सद्गुरु की सेवा करके पवित्र ज्ञान प्राप्त नहीं कर लोगे तब तक जीवन मरण के बंधन से मुक्त नहीं हो पाओगे। चौदह दीवा जोड़ के चौदह चंदा माही, चौदह दीवा जोड़ के चौदह चंदा माही। यही घर किस चांगना जी घर सतगुरु नाही कबीरा, यह घर सतगुरु ना। संत कबीरदास जी अपने इस दोहे में बताते हैं कि 64 कलाओं और 14 विद्याओं का ज्ञान रखने वाला प्राणी भी सद्गुरु के बिना अज्ञान रूपी अंधेरे में भटकता रहता है। जिसके घर कभी सतगुरु का आना ही नहीं हुआ वह घर सदा प्रकाशहीन रहता है। जौन भाव ऊपर रहे भीतर बसावे सोए, जौन भाव ऊपर रहे भीतर बसावे सोए। भीतर और न बसावई ऊपर और न होए कबीरा, ऊपर और न हो। संत कबीरदास जी अपने इस दोहे में समझाते हैं कि जो भाव ऊपर हो उसी भाव को अंतर्मन में भी रखना चाहिए। जो ज्ञान वैराग आचार विचार की बातें मुख से करते हैं उसी के अनुसार आचरण भी करना चाहिए। भीतर से कुछ और तथा ऊपर से कुछ और ऐसा भाव कभी नहीं रखना चाहिए। गुरुआ तो सस्ता भया पैसा केर 50, गुरुआ तो सस्ता भया पैसा केर 50। राम नाम धन बेच के शिष्य करन की आस कबीरा, शिष्य करन की आस। संत कबीरदास जी अपने इस दोहे में दर्शाते हैं कि धन दौलत के लोभी गुरु आजकल रास्ते में बहुत मिल जाते हैं। ऐसे गुरु दूसरों को धोखा देकर रुपए पैसा ठगने के अनेकों उपाय करते हैं तथा राम नाम रूपी धन बेचकर अधिक से अधिक शिष्य बनाकर महाज्ञानी कहलाते हैं। ऐसे लोगों से हमेशा सावधान रहना चाहिए। कबीरा वा दिन याद कर पग ऊपर तल शीस,
कबीरा वादिन याद कर, पग ऊपर तल शीस, मृतलोक में आए के बिसर गया जगदीश। कबीरा बिसर गया जगदीश। संत कबीरदास जी ने अपने इस दोहे में कहा है कि उस दिन को याद करो जब आप माता के गर्भ में उल्टे लटके हुए थे, बचाने के लिए आग्रह कर रहे थे। परमात्मा ने तो अपना काम कर दिया, तुम जन्म लेकर पृथ्वी पर आ गए, किंतु आज आप उस किए हुए वादे को भूल गए हो। सचेत हो जाओ और परमात्मा की उस कृपा का धन्यवाद करते हुए प्रभु भक्ति में लग जाओ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। धन्यवाद।